let's continue the concept of thermochemistry. मैंने enthalpy of formation उसका काफी elaborate में काफी details बता दिया था और enthalpy of combustion मैंने start करवा दिया था. Combustion phenomena की definition में बता चुका था और enthalpy of combustion उसकी definition मैंने लिखवा दी थी. मैंने कहा था कि ये जो combustion phenomena है किसी fuel के लिए define होता है, हम चाहे जिसके लिए combustion phenomena नहीं लिख सकते, like NaCl के लिए combustion नहीं लिखा जा सकता, water के लिए combustion नहीं लिखा जा सकता, carbon dioxide के लिए combustion नहीं लिखा जा सकता, because they do not burn, they do not oxidize, they जलते नहीं है, ये further oxidize नहीं होते, तो already fully oxidized product है. The phenomena of combustion is defined for combustible substance, for oxidizable substance. It's defined for hydrogen, it's defined for graphite, it's defined for glucose, sucrose, it's defined for petrol, it's defined for butane, it's defined for liquefied petroleum gas, it's defined for water gas, it's defined for methane, ethane. In sabhi gases ke liye, in sabhi substance ke liye, hum enthalpy of combustion define karte hain. Fuel may be solid, fuel may be liquid, fuel may be gas. Liquefied petroleum gas hoti hai, methane, hydrogen gas hai. Wahi par hexane, heptane, kerosene, petrol, all these are liquids. While fuel may be solid, like charcoal, like diamond. Diamond is also one of the fuel. In fact, glucose, sucrose, ye bhi fuel hai. Hum जो शक्कर खाते हैं, sucrose, we call it sucrose, that is a fuel, that may burn, that may get oxidized. In fact, हमारी बॉडी के अंदर glucose का oxidation ही होता है, sucrose का oxidation ही होता है, उन्हीं के oxidation से हमें energy मिलती है. मैं इसी combustion और oxidation phenomena को बताऊंगा. Now, enthalpy of combustion thermochemistry में काफी important concept है, because enthalpy of combustion can be practically determined in laboratory. Laboratory में enthalpy of formation determine करना आसान नहीं होता है, बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि formation reaction प्रैक्टिकली लेबोरेटरी में करी ही नहीं जा सकती, मगर कंबस्टन रिएक्शन लेबोरेटरी में आसानी से करी जा सकती है. हम फ्यूल को लेबोरेटरी में बड़ी आसानी से जला सकते हैं और उस फ्यूल को जलाने के दौरान हम उसमें से लिबरेटेड हीट भी ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसको मेजर कर सकते हैं. इट्स ऑलवेज अ ऑब्जर्वेबल एंड अ मेजरेबल फिनोमेना. इट कैन बी practically carried out in laboratory, hence its value can be practically determined. That's why combustion phenomena and enthalpy of combustion is one of the most important phenomena, one of the most practically applied concept in studying thermochemistry. Dekhiye, हम सबसे पहले एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन को जरा क्लियरली समझते हैं. मैं इसी समय इथाइल अल्कोहल को ऑक्सीडाइज करवाता हूं, इथाइल अल्कोहल को बर्न करता हूं, इसका ऑक्सीडेशन लिखता हूं. एंड आई राइट 5 or 6 रिएक्शंस. इन सभी रिएक्शंस में यू विल ऑब्जर्व ऑक्सीडेशन ऑफ ethyl alcohol. You will observe combustion of ethyl alcohol. In sabhi reaction mein main thoda thoda difference karunga, thoda thoda farak karunga. Bade dhyan se in sabhi reactions ko dekhna hai aur fir mujhe yah batana hai
कि इनमें से कौन से रिएक्शन की एंथैल्पी को हम एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन ऑफ इथाइल अल्कोहल कहेंगे। देखिए पहली रिएक्शन C2H5OH लिक्विड प्लस O2 गिव्स यू ट्वाइस CO2 प्लस थ्राइस H2O। दिस इज अ रिएक्शन, फर्स्ट रिएक्शन। इसमें द ऑक्सीजन बीइंग यूज्ड आर 3 moles ऑफ ऑक्सीजन। मैं कहता हूं यह कोई रिएक्शन हो रही है, और यदि यह रिएक्शन हो रही है तो इसमें कुछ ना कुछ एंथैल्पी चेंज जरूर होएगा, इसमें कुछ ना कुछ हीट एब्जॉर्ब होगी या हीट लिबरेट होगी। इनफैक्ट हीट एब्जॉर्ब तो कभी नहीं होगी, हीट लिबरेट ही होगी। एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन ये हमेशा नेगेटिव वैल्यू होती है। कंबस्शन फिनोमेना जनरली एक्सोथर्मिक होता है, तो इस रिएक्शन में भी ये जो ऑक्सीडेशन हो रहा है हीट लिबरेट होगी। अब मैं इस तरह से 4, 5, 6 रिएक्शंस लिखता हूं, इन सभी रिएक्शंस को ध्यान से देखना है और फिर मुझे बताना है कि इसमें से कौन से रिएक्शन की एंथैल्पी को एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन कहेंगे। जरा बड़े ध्यान से इन सभी रिएक्शन को लिखिए भी, और ऑब्जर्व कीजिए। हर एक में छोटा छोटा सा डिफरेंस आप देखेंगे। यह दूसरी रिएक्शन है, इसमें एंथैल्पी चेंज डेल्टा H2 है। वंस अगेन इथाइल अल्कोहल बर्न्ड इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन टू गिव यू CO2 एंड H2O। ऑब्जर्व दिस रिएक्शन, C2H5OH with oxygen giving you acetic acid and H2O. Are the 5 reactions. Observe them carefully. यदि यह रिएक्शन हो रही है तो इनमें कुछ ना कुछ एंथैल्पी चेंज जरूर होना चाहिए। एक रिएक्शन और लिख देता हूं, this is but you need to tell me इसमें से किस रिएक्शन की एंथैल्पी को हम एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन कहेंगे। बड़े ध्यान से देखें,
किस रिएक्शन की एंथैल्पी को हम एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन कहेंगे और बाकी सभी रिएक्शन में क्या क्या गलतियां हैं उसे इसी समय मार्क कीजिए। सर लास्ट रिएक्शन, बिल्कुल सही। बाकी सभी रिएक्शन में क्या गलतियां हैं उन गलतियों को इसी समय मार्क कीजिए। फर्स्ट रिएक्शन में H2O गैसेस थे। फर्स्ट रिएक्शन में H2O का गैसियस स्टेट में होना, दिस इज ऑब्जेक्शनेबल। पहले रिएक्शन में यह जो H2O गैसियस स्टेट में दिख रहा है, इस वजह से हम पहली रिएक्शन की एंथैल्पी को एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन नहीं कहेंगे। जब हम कंबस्शन फिनोमेना डिफाइन करते हैं तो हम फुल्ली ऑक्सीडाइज्ड स्टेबल प्रोडक्ट बनाते हैं। CO2 फुल्ली ऑक्सीडाइज्ड है, H2O फुल्ली ऑक्सीडाइज्ड है, मगर H2O का जो स्टेबल स्टेट कहा जाता है वह गैसियस स्टेट नहीं कहा जाता है। लिक्विड स्टेट में यदि H2O होगा वह उसका स्टेबल स्टेट कहा जाता है। इसके गैसियस स्टेट में होने से डेल्टा H1 की निश्चित कुछ नेगेटिव वैल्यू होगी, वह बात बिल्कुल सही है, इसमें कुछ एंथैल्पी चेंज होगा, वह बात बिल्कुल सही है, मगर उस एंथैल्पी चेंज को हम एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन ऑफ इथाइल अल्कोहल नहीं कहें। इथाइल अल्कोहल के एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन के लिए लिक्विड स्टेट होना चाहिए। सेकेंड रिएक्शन में क्या गलती है? ऑक्सीजन नेसेंट स्टेट। यह जो ऑक्सीजन है एटॉमिक स्टेट में लिया गया ऑक्सीजन, दिस इज नॉट द स्टेबल स्टेट ऑफ ऑक्सीजन, दिस इज नॉट द स्टेबल स्टेट ऑफ ऑक्सीजन। एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन डिफाइन करते समय ऑक्सीजन एक्सेस में होना चाहिए, प्योर मॉलिकुलर स्टेबल स्टेट में होना चाहिए। एटॉमिक स्टेट में लिए गए ऑक्सीजन की वजह से सेकेंड रिएक्शन की एंथैल्पी को भी हम एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन नहीं कहेंगे। तीसरी रिएक्शन में क्या गलती है? इथेनॉल गैसियस स्टेट। यह जो इथेनॉल गैसियस स्टेट में ले लिया गया है, इथाइल अल्कोहल लिक्विड स्टेट में होता है स्टैंडर्ड कंडीशन, इट्स इथेनॉल, इट्स लिकर इनफैक्ट, प्योर इथेनॉल लिक्विड स्टेट में होता है, गैसियस स्टेट में लिया गया इथेनॉल, यह गलत है। दिस वुड नॉट गिव अस द एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन ऑफ इथाइल अल्कोहल। यह एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन ऑफ गैसियस इथाइल अल्कोहल, और इथाइल अल्कोहल वेपर्स कहे जा सकते हैं, मगर इथाइल अल्कोहल का स्टैंडर्ड कंडीशन में इसको एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन नहीं कहेंगे। चौथी रिएक्शन में क्या गलती है? दिस इज नॉट द फुल्ली ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट। एसिटिक एसिड इज नॉट द फुल्ली ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट ऑफ कार्बन। कार्बन का जो फुल्ली ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट होता है वह कार्बन डाइऑक्साइड होता है। हम कहते हैं एसिटिक एसिड जो बन रहा है इसे हम पार्शियल ऑक्सीडेशन ऑफ कार्बन कहेंगे, दिस इज नॉट द फुल एंड फाइनल ऑक्सीडेशन। यह भी कंबस्टन जरूर कहलाएगा, इसमें भी हीट जरूर लिबरेट होगी, मगर उस कंबस्टन को, उस हीट लिबरेटेड को आप एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन नहीं कह सकोगे। पांचवी रिएक्शन में क्या गलती है? हाइड्रोजन इज नॉट ऑक्सीडाइज। वंस अगेन, हाइड्रोजन फुल्ली ऑक्सीडाइज नहीं हुआ। हाइड्रोजन फुल्ली ऑक्सीडाइज तब होगा जब यहां प्रोडक्ट साइड H2O बन जाता, इसलिए हम पांचवी रिएक्शन की एंथैल्पी को भी एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन नहीं कहेंगे। अब सिक्स्थ रिएक्शन को देखिए, सिक्स्थ रिएक्शन बिल्कुल परफेक्ट दिखाई दे रही है, इसमें कोई गलती नहीं दिखाई दे रही है। हमने एक मोल इथाइल अल्कोहल लिया, एक मोल इथाइल अल्कोहल लिक्विड स्टेट में, स्टेबल स्टेट में लिया, हमने सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन इन स्टेबल एंड मॉलिक्यूलर स्टेट लिया है,
इसका फुल ऑक्सीडेशन हो रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड गैसियस स्टेट में जैसा होता है वैसा ही बन रहा है, हाइड्रोजन का फुल ऑक्सीडेशन होके H2O लिक्विड स्टेट में बन रहा है। यह रिएक्शन बिल्कुल परफेक्ट है। दिस रिएक्शन डिस्क्राइब्स अस द कंबस्टन ऑफ इथाइल अल्कोहल इन द परफेक्ट मैनर। इस रिएक्शन के दौरान जो भी कुछ एंथैल्पी चेंज होगी हम उसको एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन ऑफ इथाइल अल्कोहल कहेंगे। नाउ सपोज एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन इज इथाइल अल्कोहल ऑफ कंबस्टन लिखा, इसकी प्रैक्टिकली हमने वैल्यू डिटरमाइन कर ली। और लेट अस से दिस वैल्यू कम्स आउट टू बी माइनस 270 किलो कैलोरीज पर मोल। Suppose. Now, what do this means? This means that when 1 mole of ethyl alcohol is fully oxidized, in order to give you completely oxidized product, that is CO2 and H2O, it would liberate 270 kilocalories per mole. This ethyl alcohol can be used in order to provide energy to our body. जैसे जब कोई व्यक्ति बीमार पड़ जाता है तो डॉक्टर उसको ग्लूकोज की बॉटल चला देते। What glucose is actually? Glucose C6H12O6 होता है, C6H12O6। और यह ग्लूकोज बॉडी के अंदर जाकर ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, इसका बॉडी के अंदर ऑक्सीडेशन होता है, इसका बॉडी के अंदर कंबस्टन होता है और उस ऑक्सीडेशन से हमारी बॉडी को एनर्जी मिलती है। इस तरह से इसका वन ऑक्सीडेशन फिनोमेना होता है। जिस तरह से ग्लूकोज हमें एनर्जी देता है, जिस तरह से ग्लूकोज बॉडी के अंदर जाकर ऑक्सीडाइज होकर हमें एनर्जी देता है, बिल्कुल उसी तरह से इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल मतलब शराब, दारू, सलेका, इसको पीने से भी हमें एनर्जी मिलती है और इस रिएक्शन के द्वारा हमें एनर्जी मिलती है। नाउ सपोज पर्सन बीमार हो जाता है एंड द हॉस्पिटल फॉल शॉर्ट ऑफ ग्लूकोज बॉटल। हॉस्पिटल में किसी लेटर से, हम हॉस्पिटल की तो बात ही नहीं करते हैं, हम बात करते हैं लेटर से हिंदुस्तान पाकिस्तान बॉर्डर पर चले जाते हैं जहां कोई हॉस्पिटल नहीं है, वहां पर पर्सन बीमार पड़ गया है और सियाचिन ग्लेशियर पर है वहां लोग, एंड दैट पर्सन नीड टू एनर्जाइज हिमसेल्फ। उसके पास वहां कोई ग्लूकोज की बॉटल नहीं है, वहां पर उनके पास रेडीली अवेलेबल होती है इथाइल अल्कोहल, ढेर सारी बॉटल लेकर ही चलते हैं वो ऊपर। नाउ दे हैव गॉट इथाइल अल्कोहल इन ऑर्डर टू प्रोवाइड एनर्जी टू देयर बॉडी। Now, my question is, if a normal human person requires 1500 kilocalories of energy per day,
सपोज एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है, बॉडी में जो मेटाबॉलिक प्रोसेस है, बॉडी में जो ढेर सारे काम चलते हैं, उसके लिए एक पर्सन को 1500 किलो कैलोरीज पर डे की एनर्जी की आवश्यकता होती है। इसी एनर्जी को कंपेंसेट करने के लिए वी यूज टू ईट, हम जो खाना खाते हैं उसके द्वारा हम वही एनर्जी अपनी बॉडी के अंदर डालते हैं। नाउ जो पर्सन बॉर्डर पर है वह अपनी इस एनर्जी को डिराइव करना चाहता है इथाइल अल्कोहल के द्वारा। वो खुद भी खाता पीता नहीं है, नहीं नहीं वो खुद भी खाता नहीं, वो सिर्फ पीता पीता है, ठीक है ना। अब मेरा जो सवाल है, हाउ मच और हाउ मेनी ग्राम्स ऑफ इथाइल अल्कोहल शुड ही कंज्यूम डेली, उसको डेली कितनी इथाइल अल्कोहल कंज्यूम करनी चाहिए इन ऑर्डर टू मीट अप द एनर्जी रिक्वायरमेंट। उसको डेली इतनी एनर्जी की आवश्यकता है 1500 किलो कैलोरीज पर डे, और इस एनर्जी को डिराइव करने के लिए ही कंज्यूम इथाइल अल्कोहल, ही कंज्यूम लेकर वहां शराब पीता है, तो बताइए दिन में उसको कितनी शराब पीनी चाहिए जिससे कि उसकी बॉडी की एनर्जी की रिक्वायरमेंट मीट अप होती रहे। नाउ द प्रॉब्लम इज क्वाइट सिंपल। हम कहते हैं हाँ जी कितना 30 grams 230 grams approx. Now, can you tell me if 60 ml is equal to one large peg, then how many peg? If 60 ml is nearly equal to one large peg, then how many peg? Four pegs, nearly four pegs. देखिए, अब ये सबसे पहले तो इस बात को समझना कि एंथैल्पी शब्द हम कब इस्तेमाल करते हैं, डेल्टा एच शब्द हम कब इस्तेमाल करते हैं, डेल्टा एच का नोटेशन कब इस्तेमाल करते हैं और डेल्टा क्यू का नोटेशन कब इस्तेमाल करते हैं। किसी भी प्रोसेस के लिए, किसी भी फिनोमेना के लिए इधर जो एनर्जी रिक्वायरमेंट थी उसको हमने डेल्टा क्यू से डिनोट करा, और इस रिएक्शन के लिए हमने डेल्टा एच डिनोट करा। अब इसका मतलब है कैलकुलेट वन मोल ऑफ C2H5OH इज इक्वलिंग टू 270 किलो कैलोरीज। वन मोल ऑफ इथाइल अल्कोहल, एक मोल इथाइल अल्कोहल से हमें इतना किलो कैलोरीज एनर्जी मिल जाती है, यह इस रिएक्शन का मतलब। वन मोल ऑफ इथाइल अल्कोहल, नाउ कैलकुलेट द मॉलिकुलर वेट ऑफ इथाइल अल्कोहल। इसी समय इथाइल अल्कोहल का मॉलिकुलर वेट कैलकुलेट कर लीजिए। In order to calculate molecular weight, 2 into 12 plus 5 into 1 plus 16 plus 1. Molecular weight comes out to be 46. Calculate करके देख लीजिए, ethyl alcohol का molecular weight 46 आ रहा है। इसका मतलब 46 grams of ethyl अल्कोहल, 46 ग्राम ऑफ इथाइल अल्कोहल यदि हम पी लेंगे तो हमें 270 किलो कैलोरीज एनर्जी मिल जाएगी। वह इथाइल अल्कोहल हमारी बॉडी के अंदर जाएगी और हमारी बॉडी के अंदर जो हम ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हैं उस इनहेल्ड ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट करेगी, उस इनहेल्ड ऑक्सीजन के साथ में बर्न होके अंदर एनर्जी रिलीज करेगी बॉडी को। 46 ग्राम इथाइल अल्कोहल के द्वारा इतनी एनर्जी मिल जाएगी। वन किलो कैलोरीज एनर्जी के लिए हम 46 अपॉन 270 ग्राम्स ऑफ इथाइल अल्कोहल कंज्यूम करना चाहिए। वन किलो कैलोरी
एनर्जी के लिए हमें इतना इथाइल अल्कोहल कंज्यूम करना चाहिए और 1500 किलो कैलोरीज एनर्जी के लिए हमें 46 अपॉन 270 इनटू 1500 ग्राम्स ऑफ इथाइल अल्कोहल कंज्यूम करना चाहिए। इसे रफली कैलकुलेट कर लीजिए, इट कम्स आउट टू बी नियरली 230 ग्राम्स। कितना? नियरली 255 ग्राम्स। इतने ग्राम इथाइल अल्कोहल से हमारी बॉडी की यह नीड मीटअप हो सकती है। डेल्टा क्यू, इस नोटेशन को हमने कैसे यूज करा है और डेल्टा एच कैसे यूज करा है, एंथाल्पी शब्द का मतलब और हीट ट्रांसफर का मतलब, इसमें भी डिफरेंस को ध्यान से नोट करो। अब देखिए, जिस तरह से हमने किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी को एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के टर्म्स में लिखा था, बिल्कुल उसी तरह से हम रिएक्शंस की एंथैल्पी को एंथैल्पी ऑफ कंबसन के टर्म्स में भी लिख सकते हैं। और तो सभी रिएक्शन तो नहीं, जैसे मैं एक रिएक्शन बेंजीन, दिस इज बेंजीन विच इज अ लिक्विड, विथ थ्री हाइड्रोजन मोल्स एंड इट गिव्स यू साइक्लोहेक्सीन। नाउ दिस इज अ रिएक्शन, इन दिस रिएक्शन वी आर ऑब्जर्विंग एडिशन ऑफ हाइड्रोजन इन टू बेंजीन। यह बेंजीन है C6H6, इसमें तीन हाइड्रोजन के मोल्स एड हो रहे हैं और यह साइक्लोहेक्सेन है। दिस रिएक्शन इज ऑल्सो टर्म्ड एज हाइड्रोजनेशन ऑफ बेंजीन, हाइड्रोजनेशन ऑफ बेंजीन। और इस रिएक्शन की एंथैल्पी को हम कह सकेंगे एंथैल्पी ऑफ हाइड्रोजनेशन ऑफ बेंजीन। एंथैल्पी ऑफ हाइड्रोजनेशन ऑफ बेंजीन C6H6। अब इस रिएक्शन की एक खास बात है, इस रिएक्शन में सारे सारे रिएक्टेंट और सारे सारे प्रोडक्ट दे आर फ्यूल, दे बर्न, दे गेट ऑक्सीडाइज्ड एंड ड्यूरिंग देयर बर्निंग प्रोसेस, ड्यूरिंग देयर कंबस्टन प्रोसेस इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी इज जनरेटेड। बेंजीन भी एक फ्यूल है, पेट्रोल के अंदर बेंजीन होता है, हाइड्रोजन भी एक फ्यूल है और साइक्लोहेक्सेन भी एक फ्यूल है, पेट्रोल में साइक्लोहेक्सेन भी होता है। ये सारे रिएक्टेंट और सारे प्रोडक्ट फ्यूल है। हम बेंजीन के लिए भी एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन डिफाइन कर सकते हैं, हम हाइड्रोजन के लिए भी एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन डिफाइन कर सकते हैं और हम साइक्लोहेक्सेन के लिए भी एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन डिफाइन कर सकते हैं। फॉर सच टाइप ऑफ रिएक्शन जहां सारे सारे रिएक्टेंट और सारे सारे प्रोडक्ट कोई ना कोई फ्यूल है,
इन रिएक्शन की एंथैल्पी को हम एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन के टर्म्स में भी लिख सकते हैं. एंड वी राइट इट लाइक दिस, एंथैल्पी ऑफ सच रिएक्शन इज समेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन ऑफ रिएक्टेंट माइनस समेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन ऑफ प्रोडक्ट. एंथैल्पी ऑफ सच रिएक्शन कैन बी डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन एंड इट शुड बी डिफाइंड लाइक दिस, समेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन ऑफ रिएक्टेंट माइनस समेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन ऑफ प्रोडक्ट. मींस फॉर दिस रिएक्शन आई विल राइट enthalpy of hydrogenation would be equal to enthalpy of combustion of benzene plus 3 times enthalpy of combustion of hydrogen. This is summation of enthalpy of combustion of reactant minus enthalpy of combustion of cyclohexane. हम इस तरह से enthalpy of hydrogenation लिख सकते हैं. This enthalpy of hydrogenation can be written in terms of enthalpy of combustion. अब इस जगह पर फिर मेरा एक सवाल है. Conceptual, it's a conceptual question for you. इसी समय enthalpy, just turn करो enthalpy of formation देखो. मैंने वहां पर enthalpy of any reaction in terms of enthalpy of formation लिखवाया था. वहां देखिए मैंने क्या लिखा था. वहां मैंने लिखा था enthalpy of any reaction is summation of enthalpy of formation of product minus summation of enthalpy of formation of reactant. जब हम इसी रिएक्शन की एंथैल्पी को एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के टर्म्स में लिखने जाते हैं तो हम लिखते हैं समेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट माइनस समेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ रिएक्टेंट. और इसी रिएक्शन की एंथैल्पी को जब हम एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन के टर्म्स में लिखने जाते हैं तो हम लिखते हैं इट्स अ समेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन ऑफ रिएक्टेंट माइनस समेशन ऑफ एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन ऑफ प्रोडक्ट. यहां हम प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करते हैं जबकि यहां पर हम रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट कर रहे हैं. मेरा सवाल है व्हाई दिस डिफरेंस, यह डिफरेंस क्यों आ रहा है? क्या आप इसी समय सोचकर मुझे बता पाओगे? मुझे इसी रिएक्शन की एंथैल्पी को तो मैं ऐसे लिखूंगा एंथैल्पी ऑफ दिस रिएक्शन इज summation of enthalpy of formation of cyclohexane minus enthalpy of formation of benzene. खास बात enthalpy of formation of hydrogen zero होता है इसलिए उसे लिखने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी. formation के लिए मैं product minus reactant करता हूं और कंबस्टन के लिए मैं रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट कर रहा हूं. यह डिफरेंस क्यों आ रहा है? व्हाई दिस डिफरेंस इज देयर? बिकॉज द हीट रिलीज ऑन कंबस्टन ऑफ प्रोडक्ट इज लेस एज कंपेयर्ड टू दैट. हीट रिलीज्ड on formation of product is less than the heat released during the combustion of product. kya ye wajah ho sakti hai? main kehta hu yah wajah nahi hai is difference.
anybody else क्यों यह डिफरेंस आ रहा है? Any answer? देखिए, इन फैक्ट मैंने मेरे पिछले लेक्चर में हेस लॉ आपको बताया था. हेस लॉ में मैंने यह बताया था, रिएक्शंस में बी एडेड और सब्सट्रैक्टेड अलजैब्रिकली. रिएक्शंस को अलजैब्रिकली एड और सब्सट्रैक्ट कर सकते हो, और जब आप रिएक्शंस को ऐड और सब्सट्रैक्ट कर रहे हो अलजैब्रिकली, तो उसी के साथ उनकी एंथैल्पी को भी उसी तरीके से ऐड और सब्सट्रैक्ट करते जाइए. मैंने कहा था कि यह जो हेस लॉ है, यह एनर्जी कंजर्वेशन प्रिंसिपल का ही एक दूसरा स्टेटमेंट है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स का दूसरा स्टेटमेंट. सबसे पहली बात, इस इक्वेशन को भी हम हेस लॉ से ऑब्टेन कर सकते हैं और इस इक्वेशन को भी हम हेस लॉ से ऑब्टेन कर सकते हैं. ये दोनों ही इक्वेशन जो हमने लिखी हेस लॉ से ऑब्टेन करी जा सकती है. अब खास सवाल यह है कि जब हम हेस से हेस लॉ को एंथैल्पी ऑफ कंबस्टन के टर्म्स में लगाने जाएंगे तो रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट आता है, और उसी हेस लॉ को जब हम फॉर्मेशन के टर्म्स में लिखने जाएंगे तो प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट आता है.